इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप ब्लूटूथ यूज़ करते हैं और आपके ब्लूटूथ में आपकी फ़ोन की जो है आवाज़ नहीं जा पाती है, तो उस सिचुएशन में आपको क्या क्या स्टेप फॉलो करने पड़ेंगे जब ये प्रॉब्लम सॉल्व होगी, ये मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो देखिए, इसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, सेटिंग्स में जाना पड़ेगा और आपके ब्लूटूथ में यहाँ पर ये ऑन है और यहाँ पर जो है मान के चलिए ये वाला ब्लूटूथ है, इससे कनेक्ट करने के बाद ब्लूटूथ में आवाज़ नहीं जा रही है तो इसे खोल लीजिए और यहाँ पर ये दोनों जो है ऑप्शन है टिक होने चाहिए, सेल फोन कॉल्स और मीडिया, और यहाँ पर ये दोनों स्टार्ट रहने चाहिए। तो ये इम्पोर्टेंट है, यहाँ पर इनको स्टार्ट ज़रूर रखिएगा और बहुत ज़रूरी भी है, ठीक है। और बाकी आप आपको ये दिक्कत आए तो एक बार अपने फ़ोन को रीस्टार्ट ज़रूर मान लीजिएगा, रीबूट ज़रूर मान लीजिएगा। ध्यान रखिए कि आप जो है एक दफ़े अनपेयर करके दोबारा उसको पेयर ज़रूर कर लीजिएगा। यहाँ पर जब आप अनपेयर करेंगे क्लिक करके तो ईज़िली आप यहाँ पर उसको अनपेयर कर सकते हैं, ठीक है। किसी भी डिवाइस को जब आप कनेक्ट करेंगे तो अनपेयर भी यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। तो अनपेयर ज़रूर कर दीजिएगा वरना आपको दिक्कत आएगी। यहाँ से आप क्लिक करेंगे तो अनपेयर हो जाएगा, ठीक है। कहीं भी डिवाइस को क्लिक करेंगे, यहाँ से क्लिक करने के बाद अनपेयर करेंगे तो वो हट जाएगा और दोबारा से उसको कनेक्ट कर लीजिएगा। फिर आपकी प्रॉब्लम ईजिली सॉल्व हो जाएगी और वॉइस या आवाज़ जो है आने लग जाएगी। तो अगर यहाँ पर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।